दोस्तों आज मैं आपको बताऊंगा अगर आपके फ़ोन में कॉल लगाने पर आवाज़ नहीं जा रही है तो इस प्रॉब्लम को आप 3 से 4 मिनट में ठीक कर सकते हैं। इसके लिए आपको क्या करना है, अपने फ़ोन की सेटिंग्स में आ जाना है। सेटिंग्स में आने के बाद आपको यहाँ पर थोड़ा सा नीचे आना है तो यहाँ पर आपको एक सेटिंग मिलेगी ऐप सेटिंग को ओपन करना है। इसके बाद यहाँ पर आपको सेटिंग मिलेगी परमिशंस, ये सेटिंग को ओपन करना है। इसके बाद यहाँ पर आप देखेंगे आपको यहाँ पर ऑप्शन मिलेगा फिर से परमिशंस, इसे आपको ओपन करना है। इसके बाद यहाँ पर आपको एक ऑप्शन मिलेगा, आप थोड़ा सा नीचे आएंगे, माइक्रोफोन, इस पर आपको क्लिक करना है। इसके बाद यहाँ पर आप देखेंगे तो आपको एक ऑप्शन देखने के लिए मिलेगा फोन डायलर, जहाँ से हम कॉल करते हैं वही ऐप आपको दिखाई देगा, ऊपर में नीचे में कहीं पर भी दिखाई देगा। आपको इस पर क्लिक करना है। अगर वो इस तरह से डोंट अलाउ पर सेट है तो आपको इसे हटाकर अलाउ ओनली पर सेट कर देना है, पहले वाले ऑप्शन पर। इसके बाद यहाँ से आपको बैक आना है, बैक आ जाना है। बैक आने के बाद यहाँ पर आप देखेंगे बैक आ जाना है, फिर से बैक आ जाना है। अब सेटिंग में दोबारा से आपको ऐप्स वाली सेटिंग को ओपन करना है। इसके बाद यहाँ पर आप देखेंगे ऊपर आपको एक सेटिंग मिलेगी मैनेज ऐप्स, ये सेटिंग को ओपन करना है। इसके बाद यहाँ पर आपके मोबाइल की सभी ऐप्स आपको दिखाई देगी। अब फोन डायलर आपको यहाँ पर ढूंढ लेना है। ऊपर में आप सर्च भी कर सकते हैं, जहाँ से हम कॉल करते हैं वही ऐप का नाम आपको सर्च करना है फ़ोन, तो आपको ऊपर ही मिल जाएगा ऐप, इसे आपको ओपन कर लेना है। इसके बाद दोस्तों इस तरह से आपको दिखाई देगा ऐप फ़ोन सर्विसेज। अब यहाँ पर आपको क्या करना है, क्लियर डाटा कर देना है, कुछ इस तरह से क्लियर ऑल डाटा, ये कर दिया मैंने। इसके बाद इसे 4 स्टॉप कर देना है। इसके बाद यहाँ से आपको बैक आ जाना है, बैक आ जाना है यहाँ से। ये सारी सेटिंग हमने कर ली। इसके बाद यहाँ से बैक आना है। अब आपको क्या करना है, दोबारा से अपने मोबाइल की सेटिंग्स में आना है। ऊपर आपको एक सेटिंग मिलेगी सिम कार्ड एंड मोबाइल नेटवर्क, या हो सकता है आपके मोबाइल में मोबाइल नेटवर्क की सेटिंग हो, या हो सकता है आपके मोबाइल में कनेक्शन की सेटिंग हो, तीनों में से एक सेटिंग होगी। आपको इसे ओपन कर लेना है। इसके बाद आपको ये देखना है आपको कौन से सिम में ये प्रॉब्लम आ रही है, सिम 1 में या सिम 2 में, आपको उसे ही ओपन करना है। जैसे कि मेरे सिम 2 में प्रॉब्लम आ रही है। इसके बाद यहाँ पर आपको एक सेटिंग मिलेगी एक्सेस पॉइंट नेम्स, इसे आपको ओपन करना है। इसके बाद नीचे में आपको रिस्टार्ट का बटन मिलेगा, आप देखेंगे रीसेट, या ऊपर में आपको 3 डॉट मिलेंगे, इस पर आपको क्लिक करके इसे रीसेट कर देना है। ठीक है। इसके बाद यहाँ से बैक आना है, बैक आना है। बैक आने के बाद आपको यहाँ पर एक सेटिंग मिलेगी प्रेफरेड नेटवर्क टाइप, इस पर आपको क्लिक करके यहाँ पर आपको इसे LTE पर सेट कर देना है, या आपके फ़ोन में यहाँ पर 4G होगा। अगर आपका मोबाइल 5G है तो यहाँ पर आपको 5G का ऑप्शन मिलेगा, तो आपको यहाँ पर इसे 5G पर सेट कर देना है। इसके बाद बैक आना है। इसके बाद यहाँ पर आप देखेंगे मोबाइल नेटवर्क, ये सेटिंग को ओपन करना है। अब यहाँ पर आप देखेंगे ऑटोमेटिकली सिलेक्ट नेटवर्क, ये सेटिंग को आपको एक बार ऑफ करना है। ऑफ करने के 10 सेकंड के बाद दोबारा से आपको इस सेटिंग को ऑन कर लेना है। इसके बाद यहाँ से आपको बैक आना है। अब यहाँ पर आपको एक सेटिंग मिलेगी यूज वोल्टी, ये सेटिंग को भी आपको ऑन कर लेना है। ये सारी सेटिंग करने के बाद बैक आना है, आपको पावर बटन को दबाना है। तो यहाँ पर आपको रिबूट का ऑप्शन मिलेगा या रिस्टार्ट का बटन मिलेगा, दोनों में से एक बटन आपको मिल जाएंगे। तो आपके मोबाइल को आपको रिस्टार्ट कर लेना है। रिस्टार्ट करने के बाद दोस्तों आपकी प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगी। अगर दोस्तों ये सारी सेटिंग करने के बाद भी आपकी प्रॉब्लम ठीक नहीं हो रही है तो फिर आपको मोबाइल रिपेयरिंग शॉप पर जाना होगा, वहां पर आपकी प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगी। अगर दोस्तों आप अपने मोबाइल पर आने वाली सभी इनकमिंग कॉल को बंद करना चाहते हैं तो फिर आप ये वाला वीडियो जरूर देखना। अगर आपको इस वीडियो से थोड़ी सी भी हेल्प मिली है तो मुझे कमेंट में नाइस वीडियो लिखकर जरूर बताना। वीडियो को लाइक कर देना, शेयर कर देना और चैनल को सब्सक्राइब जरूर करना।